हाय दोस्तों, मेरा नाम है देवांश और मेरा चैनल है मिशन टारगेट आकाश। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ अपनी आवाज़ को कैसे रिकॉर्ड करें। अभी तक आपने मेरी वीडियो को लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए। तो फर्स्ट स्टेप है हमारा, स्क्रीन रिकॉर्डिंग में जाएंगे। देखिए यहाँ मेरी मैंने अभी ये की थी स्क्रीन रिकॉर्डिंग, तो हमें इनको नहीं, तो हम इस पर जाएंगे। ये सेटिंग का ऑप्शन है स्क्रीन रिकॉर्डिंग के राइट की तरफ, देखिए ऊपर ये है सेटिंग का ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं रिजोल्यूशन, वीडियो क्वालिटी, ओरिजिनेशन, साउंड सोर्स, फिक्स फ्रेम रेट। तो ये देख लीजिए, लॉक स्क्रीन टू एंड शो टच, देखिए प्राइवेसी पॉलिसी। तो इसको नहीं देखना, तो आप ये देखिए साउंड सोर्स लिखा हुआ है। ये ऊपर के जो 3 ऑप्शन है उनके नीचे लिखा हुआ है, देखिए साउंड सोर्स। देखिए उसके नीचे लिखा है सिस्टम साउंड्स और माइक्रोफोन। तो हमें इस पर क्लिक करना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ कुछ साउंड वाला कुछ लिखा होता है, सिस्टम साउंड और माइक्रोफोन। तो आपको उस पर हटा के ये देखिए, ये यहाँ पे साउंड सोर्स के राइट तरफ देखिए माइक लिखा हुआ है, MIC। तो हमें इस पर क्लिक करना है। अगर आपके में नहीं हुआ होगा तो मेरे में है, इसलिए मेरे में आ रहा है। तो आप इस पर ही क्लिक कीजिए, आपका प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड बेल आइकन का बटन दबा दीजिएगा।